आप सबका स्वागत है मेरे नए ब्लॉग में। यहाँ पे आज मौसम बहुत ही औसम हो रहा है, तो चलिए मैं आपको बाहर लेके चलती हूँ बाहर के नज़ारे दिखाने के लिए। दोस्तों, तो आप मेरे पीछे देख रहे हो ना, मौसम कितना प्लेजेंट हो रहा है और यहाँ पे बारिश हो रही है। तो मैं यहाँ के खूबसूरत नज़ारे कैप्चर करने के लिए टेरेस पे आई हूँ और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। डिनर में भी बस है यहाँ पे छोला भटूरा और राजमा चावल, आम और बुगल भी। दोस्तों, अभी रात हो गई है और मैं थोड़ा सा टहल रही हूँ बाहर ही अपने लॉन में। और अभी थोड़ी देर पहले मतलब थोड़ा टाइम पहले काफ़ी गर्मी हो गई थी और बारिश होने से बहुत ही प्लेजेंट हो गया है, सारा मौसम बहुत ही अच्छा हो गया है। ये दोस्तों, आज के लिए इतना ही अगले ब्लॉग में। बाय बाय, लव यू ऑल।